हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, आज हम हिकअप का हिंदी में मतलब समझेंगे। हिकअप का हिंदी में मतलब होता है हिचकी आना, बार बार हिचकी आना। फॉर एग्ज़ाम्पल, शी स्ट्रगल्ड थ्रू अ हिकअप। उसको हिचकी ने तंग करके रखा हुआ है, उसे हिचकी बार बार आते जा रही है। सो गाइस, अगर आप इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं रोज़ बोले जाने वाले सेंटेंसेस लाता हूँ।